पटना की बारिश का हाल तो हर कोई जानता है। बारिश का सैलाब तो हर किसी को नजर आ रहा है, लेकिन उस सैलाब का क्या जो लोगों के दिलों में उठ रहा है। पटना की बारिश ने आंसुओं और पानी में मानो फर्क ही मिटा दिया है। गरीब रो रहा है। चलिए आपको पटना का एक ऐसा वीडियो दिखाते हैं जो आपके रोंगटे खड़े कर देगा। मत रोइए, सुनिए ना, रिक्शा लगा दीजिए यहीं पे, आप चले जाइए छोड़ के। यहाँ लगा दीजिए, हम लोग देखते रहेंगे। यहाँ ऊंचा है। यहाँ रोइए मत, यहाँ रिक्शा लगा दीजिए साइड में। कोई नहीं, कुछ नहीं होगा इधर। आगे बाएं है थोड़ा ही दूर पे। अब पानी खत्म हो जाएगा थोड़ा देर बाद। मत रो, रिक्शा कहीं खींचा है, वहाँ तो ऊंचा है जहाँ पे अभी खड़ा है फिलहाल। इसके बाद तो धीरे धीरे और गड्ढा बढ़ेगा ना, उसको बोल दें रिक्शा छोड़ देगा। उपाय कोई, वो तो जिस गली में जा रहा था उधर तो डूब के मर जाता वो, तो रोक दिए उसको। यही बोली ना, छोड़ देगा। इधर से कुछ थोड़ी होगा, हम लोग तो है ही यहाँ। बह जाएगा ना रिक्शा। गरीब आदमी। जो उसका पूंजी है वही है। तो इस तस्वीर को देखकर आपको और हमें शायद कुछ भी कहने की जरूरत नहीं है, इसलिए बस 2 लाइनों में ही अपनी बात को खत्म करेंगे। ए बादल इतना भी मत बरस कि तू इंसानियत भूल जाए, इतना भी मत बरस कि आंसुओं और पानी में ही फर्क मिट जाए। न्यूज़ डेस्क। खत्म हो जाएगा थोड़ा देर बाद। मत रो, रिक्शा कहीं खींचा है, वहाँ तो ऊंचा है जहाँ पे अभी खड़ा है फिलहाल। इसके बाद तो धीरे धीरे और गड्ढा बढ़ेगा ना, उसको बोल दें रिक्शा छोड़ देगा। उपाय कोई, वो तो जिस गली में जा रहा था उधर तो डूब के मर जाता वो, तो रोक दिए उसको। यही बोली ना, छोड़ देगा। इधर से कुछ थोड़ी होगा, हम लोग तो है ही यहाँ। बह जाएगा ना रिक्शा। गरीब आदमी। जो उसका पूंजी है वही है। तो